की लुगाई से टकराकर बंटा का आईफोन नीचे गिर जाता है, जिसके लिए चमेली सॉरी बोल देती है। लेकिन ये बंटा को तो गुस्सा आ जाता है, जो तो चमेली की जूस की बोतल के जूस को भी नीचे गिराकर अब ये बंटा भी उसे सॉरी बोल देता है, जिससे गुस्सा होकर अब चमेली भी बंटा के आईफोन को छीनकर उसे दीवार से मारकर आईफोन को फोड़ देती है और फिर से बंटा को सॉरी बोल देती है, जिससे अब तो ये बंटा इसका बैग छीनकर उसके सामान को नीचे डालकर कुचल देता है और फिर सॉरी भी बोल देता है, जिससे इस बार तो चमेली भी बंटा की टोपी को कुचल देती है और सॉरी बोल देती है, जिससे अब तो ये बंटा चमेली के चश्मे को लेकर उसका कचुम्बर बना देता है और ये भी सॉरी बोल देता है, जिससे इस बार तो ये चमेली बंटा की सोने की चेन को लेकर दूर फेंक देती है। तभी ये बंटा तो अब जाकर 2 कुर्सी लेकर आता है और अब ये उस पर चढ़कर जो चमेली के साथ करता है, उससे पहले प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चमेली को